बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर, आज हम बात करेंगे कि अगर आपको सीने में खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है जब आप सांस लेते हैं तो आपका सांस लेना जो है मुश्किल हो रहा है, या फिर जो है आपके सीने से बलगम निकलती है, आपको खांसी है, तो इसके लिए आपको कौन सा सिरप इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि आपने स्क्रीन पर देख रही होगा, ऐसी फाइल कफ सिरप जिसका नेम है, जो कि एक बहुत ही बेस्ट सिरप है ये बलगम और खांसी को ख़त्म करने में। अगर आप ये सिरप इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी है, ये ख़त्म हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको सांस का मसला हो रहा है, यानी कि आप सांस लेते हैं तो आपको सांस लेने में मुश्किल पेश आ रही है, बलगम आ रही है, तो ये जो है ठीक हो जाएगा। ये जो सिरप है एसिफाइल का सिरप, ये आपको हर मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। इसकी जो कीमत है वो सिर्फ और सिर्फ 150 रुपये एक सिरप की कीमत है। ये जो सिरप है इसकी जो कंपनी है वो है नबी कासिम, इसकी कंपनी है, जो कि एक बहुत ही बेस्ट, इसकी जो प्रोडक्ट होती हैं वो इफ़ेक्टिव होती है, यानी कि असर करती हैं, वो उनका रिजल्ट होता है। जी हाँ व्यूअर, अगर आप ये सिरप इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। चेस्ट इन्फेक्शन में, सांस लेने में और खांसी को ख़त्म करता है ये। इसका जो तरीका इस्तेमाल है, इसकी डोज पर भी हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताता चलो, इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो है जी, एक टाइम सुबह और एक शाम, यानी कि 2 टाइम आपने इस्तेमाल करना है। अगर आप जो है बच्चों में इस्तेमाल करवाना चाहते हैं, यानी कि अगर जिन बच्चों की एज जो है 5 साल से ज़्यादा है, तो उनमें जो है आप आधी चम्मच सुबह और आधी शाम, यानी कि 2 टाइम आपने इस्तेमाल करवाना है। इसके अलावा बड़ों में जो है 1 चम्मच सुबह और 1 शाम, यानी कि 2 टाइम जो है आपने इस्तेमाल करवाना है। इसके अलावा व्यूअर, मैं आपको बताऊँ अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके जो साइड इफ़ेक्ट है, अगर आप ये सिरप इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो है रेड कलर के दाने निकल सकते हैं, रेडिश हो सकती है आपके जिस्म पर। आपके जिस्म पर जो है ख़ारिश हो सकती है। इसके अलावा जो है आपके सर में दर्द हो सकता है, या फिर आपको जो है चक्कर आना शुरू हो सकते हैं, बलगम होना शुरू हो सकता है, आपको नाज़िया हो सकता है, यानी कि छींकें वगैरह आना शुरू हो सकती हैं। इस सूरत में आपने इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना, मुझे कमेंट करना है या फिर किसी डॉक्टर से मशवरा करना और अपना चेकअप करवाना है। मिलते हैं अगली वीडियो में, अब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।